नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम कफ कुठार रस के बारे में चर्चा करेंगे। कफ कुठार रस अत्यंत तेज है, तीक्ष्ण है, अतः पित्त से उत्पन्न होने वाले रोग में इसका प्रयोग किसी सौम्य औषधि के साथ करना चाहिए। कफ विकार में छाती में कफ संचय होकर खांसी उत्पन्न हो गई हो या खांसी के साथ कफ कम निकलता हो, छाती में कुछ बोझ सा मालूम पड़े, खांसने पर छाती में दर्द हो, सांस लेने में कष्ट हो, ऐसी दशा में कफ को पिघलाकर बाहर निकालने के लिए कफ कुठार रस का प्रयोग किया जाता है। क्योंकि इनमें लौह भस्म होने से कफ पिघलकर बाहर निकलने लगता है। श्वास नली के साफ हो जाने के कारण श्वासोच्छ्वास लेने में भी कष्ट नहीं होता है। इसी तरह जब कफ विशेष प्रकोपित होकर खांसी उत्पन्न कर देता है, साथ में ज्वर और खांसी के साथ कफ भी निकलता है और नवीन कफ भी बनता रहता है, जिससे ज्वर और खांसी नहीं रुकती है। ऐसी बढ़ी हुई खांसी को दबाने के लिए कुछ वैद्य अफीम का प्रयोग कर बैठते हैं, किंतु इससे सिवाय नुकसान के लाभ कुछ भी नहीं होता, क्योंकि अफीम स्तंभक है। अतः कुछ देर के लिए खांसी को तो बंद कर देता है, किंतु यह संचित और दूषित कफ पुनः प्रकोपित हो खांसी और ज्वर को उत्पन्न कर देता है। ऐसी अवस्था में कफ कुठार रस के प्रयोग से अच्छा लाभ होता है, क्योंकि इसमें धतूरे के रस के अतिरिक्त कुटकी और कटेली के फलों के रस की भावना देने से यह बढ़े हुए कफ का स्त्राव करता है और श्वास कष्ट को शमन करता है। कफ ज्वर में कफ प्रकोप के कारण मंद मंद ज्वर होना, नाड़ी की गति भी मंद हो, शरीर गीला सा बना रहना, भूख मंद हो जाना, नींद ज्यादा आना, पसीना चलते रहना, मुंह भारी मालूम पड़ना, आवाज में भी भारीपन रहना, पेशाब स्वच्छ तथा साफ न होना, आलस बना रहना, खांसी के वेग बढ़ने के साथ साथ छाती में दर्द बढ़ते रहना, कफ निकलने पर वेदना कम होना, ऐसी स्थिति में कफ कुठार रस उपयोग करने से अच्छा लाभ होता है। कफ कुठार रस शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, सौंठ, पीपल, काली मिर्च, लौह भस्म, ताम्र भस्म, छोटी कटेली के फलों का रस और कुटकी और धतूरों के पत्तों के मिश्रण से यह गोलियां बनाई जाती हैं। कफ कुठार रस 1 से 2 गोली पान के रस और मधु के साथ या रोगानुसार उचित अनुपान के साथ देना चाहिए। कफ कुठार रस बैद्यनाथ, डाबर आदि ब्रांडों में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नजदीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।